तो हे गाइस, यहाँ पे देख सकते हो OBS स्टूडियो पे फिलहाल मैंने एक बहुत बड़ी गलती करी थी, जो कि मैं इसके इंटरनल जो माइक है उससे मैं रिकॉर्ड कर रहा था और इसमें बहुत सारे बैकग्राउंड नॉइज आ रही थी। लेकिन मेरे पास एक बोया का माइक था और गाइस मैंने यहाँ पे ऐड करा बोया का माइक। और उसके बाद जो अभी फिलहाल मेरी लेटेस्ट वीडियो को अगर आप लोग जाके देखोगे तो बहुत सारे इंप्रूवमेंट देखने को मिला है। दोस्तों, मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ यही है, अगर आपके पास भी OBS स्टूडियो का साउंड प्रॉब्लम आ रहा है तो आप लोग अपने हेडफोन को यूज़ कर लो। हेडफोन को यूज़ करने के बाद या फिर आपके पास कोई एक्स्ट्रा माइक होगा, बोया का माइक होगा तो बेस्ट रहेगा। नहीं भी है तो आप हेडफोन का यूज़ कर लो। हेडफोन को इन कर दो, उसके बाद आप वीडियो रिकॉर्ड करो। बिलीव मी गाइस, आपकी जो वॉइस लेवल है ना वो तगड़ी होने वाली है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।